टेक्नोलॉजी की अगर कुछ बात करें तो एक बायोपोर इन्फिल्ट्रेशन मेथड है. सो द एरियाज विच हैज गॉन थ्रू कॉन्क्रीटाइजेशन अ लॉट, वहां पर क्या करते हैं, बायोपोर इन्फिल्ट्रेशन करके एक मेथड होती है, उसका यूज किया जाता है. क्या होता है ये, जमीन जो होता है ना उसके अंदर एकदम बारीक बारीक खड्डे किए जाते हैं. दिस होल्स आर सो स्मॉल दैट वी कैन नॉट इवन सी विद आवर आईज प्रॉपर्ली. तो जमीन में बहुत सारे खड्डे होंगे और इस पूरी जमीन के खड्डों में कोई तो ऑर्गेनिक मटेरियल जो है वो इंसर्ट किया जाएगा. सो ऑर्गेनिक मटेरियल एक बार इसके अंदर अगर गया इन खड्डों में, तो इसमें ना फिर कुछ कुछ कीड़े पैदा होते हैं एंड दे डिग टनल्स इनटू द सरफेस. वो खुद ही खुद टनल डेवलप करते चले जाते हैं. टनल बहुत पतली पतली टनल्स होती है, एक हाथ टनल से फर्क नहीं पड़ता, बट वो टनल अगर करोड़ों की मात्रा में अगर बनी हुई है जमीन पर, तो देन दैट कैन एक्ट एज अ गुड अब्सॉर्बिंग एजेंट. तो पानी को अब्सॉर्ब करने का एक बहुत अच्छा साधन बन जाता है. इसे कहते हैं बायोपोर इन्फिल्ट्रेशन मेथड, व्हिच कैन बी फॉलोड इन द अर्बन एरियाज, द प्लेसेस वेयर द कॉन्क्रीटाइजेशन हैज टेकन प्लेस. नहीं